स्वागत है दोस्तों आपके इस YouTube चैनल में। इस वीडियो में हम जानेंगे 900 चूहे खाकर बिल्ली हज को चली। इस हिंदी लोकोक्ति का क्या मतलब होता है? इसका अर्थ होता है बहुत सारे गलत काम करने के बाद अचानक धार्मिक होने का दिखावा करना। यानी अगर कोई व्यक्ति सारी उम्र गलत काम करता है और अगर वो किसी पवित्र स्थान पर जाता है या धार्मिक बनने का दिखावा करता है तो उसके लिए हम इस लोकोक्ति का प्रयोग करते हैं। वाक्य में इसका प्रयोग करते हैं, उसने जीवन भर अनैतिक काम किए, अब धार्मिकता का दिखावा कर रहा है। यह तो 900 चूहे खाए दिल्ली हज को चली वाली बात हो गई। अपने सारे बुरे कामों के बाद अब वह अच्छे होने का नाटक कर रहा है। 900 चूहे खाकर बिल्ली हज को चली। वीडियो पसंद आए इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।